अगर बच्चे आपके बार बार बीमार पड़ते हैं, जैसे ही मौसम चेंज होता है बच्चे बीमार हो जाते हैं, तो ऐसे में एक दवा होती है होम्योपैथी की जो बहुत अच्छे रिजल्ट लेकर के जाती है। तो एससीपीएल ब्रांड की बायो कॉम्बिनेशन 5 नंबर जो बहुत ज़्यादा इफेक्टिव होती है सर्दी जुकाम बुखार की समस्या को ठीक करने के लिए। तो अगर आपके बच्चे बार बार बीमार पड़ते हैं, मौसम जैसे ही बदलता है, तो आप इस दवा का आपके बच्चे को अगर प्रयोग करवाते हैं तो ये समस्या पूरी तरीके से ठीक हो जाती है। तो इसको लेना कैसे है, तो अगर आपका बच्चा 10 साल से कम आयु का है तो आपको बच्चे को 2-2 टैबलेट दिन में 3 बार देना है। अगर आपका बच्चा 10 साल से ऊपर का है तो आप उसको 4-4 गोली दिन में 3 बार दे सकते हैं।